हेलो गाइस, वेलकम टू लाइफ क्लब। मेरा नाम है पवन और आज का हमारा टॉपिक है 20+ साउंड इफेक्ट। आज मैं आपके लिए लाया हूँ 20+ साउंड इफेक्ट और आप उन साउंड इफेक्ट को यूज़ कर सकते हो। मैंने कमेंट सेक्शन के अंदर उसकी लिंक दे दी है साउंड इफेक्ट की ऑडियो की। आपको उस पर जाना है, क्लिक करना है और उसको डाउनलोड करना है। और उसमें मैंने थोड़ी जगह जगह गैप छोड़ा है मतलब, और उसके अंदर क्या है, आपको क्लिप करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आप मुझे कमेंट कर दोगे तो मैं अगली वीडियो थंबनेल के ऊपर लेके आऊँगा और आप थोड़े साउंड इफेक्ट सुन के जाओ। बाय। Hey!